हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज इस वीडियो में हम देखेंगे जो आज इंस्ट्रक्शंस आए हैं आरआरबी की तरफ से टाइपिंग टेस्ट के से रिलेटेड। ये इंस्ट्रक्शंस एडमिट कार्ड में ही दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें हम पूरा समझेंगे क्या होते हैं हाफ एरर, फुल एरर और बैक स्पेस के बारे में क्या कुछ दिया है, और हिंदी इंग्लिश टाइपिंग कैसे करनी है, क्या नहीं करनी है, क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है, ठीक है। तो कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उसको देख लीजिए जो इसमें ज़रूरी हैं। इस फोर्थ पॉइंट देखेंगे पहले। क्या कह रहा है इसमें कि प्लीज़ एफिक्स पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ इन द स्पेस प्रोवाइडेड ऑन द आरआरबी पोर्शन ऑफ द टाइपिंग स्किल टेस्ट ई कॉल लेटर। इसका मतलब कुछ नहीं है, इसका मतलब ये कह रहा है कि आपको क्या चिपकाना है, आपको कॉल लेटर में फ़ोटोग्राफ चिपकानी है। वही फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करते वक्त आपने चिपकाई थी, ठीक है, उसमें दी थी। सेम वही फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए, अलग नहीं होनी चाहिए। उसके बाद 6 पॉइंट देख लेते हैं। 6 पॉइंट तो वही है, गेट क्लोजिंग टाइम के बाद किसी को अलाउ नहीं किया जाएगा। 7 पॉइंट है कि आधार कार्ड कंपलसरी है ले जाना, ठीक है, ये तो हमेशा होता है बायोमेट्रिक के लिए, ठीक है। उसका सीधा 9 पॉइंट पे आ जाते हैं। आधार कार्ड कंपलसरी है, ये तो पता है। अगर आप कोई और चले जा रहे हैं, जैसे सीनियर हायर सेकेंडरी लेवल का, वो जो आपका इंटरमीडिएट लेवल का रिपोर्ट कार्ड, तो उसमें आपकी फ़ोटो होना अनिवार्य है, मस्ट है, ठीक है। फ़ोटो होनी चाहिए तभी वो मान्य होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है। अगला देखते हैं, ये तो पता ही है गेट क्लोजिंग टाइम शिफ्ट वाइज क्या क्या है, ठीक है, ये तो पता ही होगा। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। द टाइपिंग स्किल टेस्ट इज़ क्वालिफाइंग इन नेचर। क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, बट ऐसा नहीं है कि आप अगर नहीं टाइप कर पाए उतना पैराग्राफ तो आपको क्वालिफाई कर दीजिएगा, ठीक है। आपकी इंग्लिश स्पीड 30 और हिंदी 25 होनी ही चाहिए विदाउट एडिटिंग और स्पेल स्पेल चेक फैसिलिटी। एडिटिंग टूल पता ही ना, जिसमें जैसे आप वर्ड चलाते होंगे, इसमें एडिटिंग टूल दिया होता होगा, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और फ़ॉन्ट साइज, फ़ॉन्ट कलर, तो ये ही होता है एडिटिंग टूल। ये उसमें नहीं दिया होगा। और स्पेल चेक फैसिलिटी नहीं होगा। स्पेल चेक फैसिलिटी क्या होता है, आपने गलत वर्ड टाइप किया तो उसको देखते होंगे आप, नीचे रेड कर देता होगा कि आपने वो गलत वर्ड टाइप कर दिया, तो वो भी नहीं होगा, ठीक है। ठीक, ये है इसका ये मतलब, इसमें कहीं ये नहीं दिया है कि बैक स्पेस के बारे में कोई जानकारी वैसे दी नहीं है अभी तक। तो आगे देखते हैं, मे भी कुछ मिल जाए, ठीक है। द ड्यूरेशन ऑफ द टेस्ट विल बी 10 मिनट। 10 मिनट का टेस्ट होगा, ये तो पता ही है। इंग्लिश और हिंदी, जैसा कि आपने ऑप्ट किया होगा। अगर ऑप्ट नहीं किया होगा, जिस इससे पहले लिंक आया था ऑप्ट करने के लिए, आप इसमें हिंदी में करना चाहेंगे, इंग्लिश में करना चाहेंगे, ठीक है। अगर आपने ऑप्ट नहीं किया होगा तो आपका वो इंग्लिश में ही आएगा, ठीक है, वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं 15 पॉइंट। एज अ स्किल टेस्ट इज टू डिटरमाइन द स्पीड, कैंडिडेट हु हैव completed the passage can rewrite the passage within the duration of time 10 minutes. Who do not type the whole passage at least 1 10 में will be disqualified. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिएगा आप लोग, ठीक है। इसमें आपको क्या देखा जाएगा, आपकी स्किल टेस्ट में आपकी स्पीड देखना है, ठीक है। आपकी स्पीड इंग्लिश में 30 होनी चाहिए, हिंदी में 25 होनी चाहिए, ठीक। आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा 300 वर्ड का, आपको 10 मिनट मिलेंगे। आपको कम से कम वो पैराग्राफ मिनिमम एक बार तो लिखना ही पूरा टाइप करना ही करना है। अगर आप वो पैराग्राफ एक बार भी टाइप नहीं कर पाए, मतलब 2 लाइन 3 लाइन 1 लाइन आधा लाइन भी रह गया, तो आप डिस्क्वालीफाइड माने जाएंगे, ठीक है। आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे अगर आप एक बार भी पूरा कर टाइप नहीं कर पाए तो, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं। नो रफ सीट प्रोवाइडेड, रफ सीट नहीं होगा, वो तो पता ही है। बैंड आइटम नहीं ले जाने हैं, ठीक। अब यहाँ कोई ऐसा पॉइंट है नहीं, ठीक है। अब सीधे आ जाते हैं स्पेशल इंस्ट्रक्शंस टू कैंडिडेट अपेयरिंग इन टाइपिंग स्किल टेस्ट। क्या है, यही देख लीजिए। सेकंड पॉइंट, 10 मिनट का होगा, ये तो पता है। इंग्लिश या हिंदी में जैसे अपना ऑप्ट किया होगा, ऑप्ट नहीं किया होगा तो वो इंग्लिश में हो जाएगा, ठीक है। आपने ऑप्ट नहीं किया होगा तो किस में हो जाएगा, इंग्लिश में डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। पहले आपको क्या मिलेगा, प्रैक्टिस टाइपिंग फॉर 1 मिनट। 1 मिनट के लिए आपको प्रैक्टिस करने के लिए मिलेगा टाइम। फिर 30 सेकंड का ब्रेक मिलेगा, फिर सीधे 10 मिनट का आपको टाइपिंग के लिए दिया जाएगा। इसमें वही लिखा है विदाउट एडिटिंग टूल और स्पेल चेक फैसिलिटी, वो आपको मैंने पहले ही भी बता दिया है, ठीक है, यहाँ भी वही दिया है। अगला देखते हैं,
द ड्यूरेशन ऑफ टेस्ट विल बी 10 मिनट, 30 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश, 25 हिंदी, ठीक है। और बाकी जो अगला पॉइंट है 5 और 5 पॉइंट, ये तो पहले भी इन्होंने दे दिया है, ठीक है। तो ये आपको हाफ क्या मिस्टेक है, फुल क्या मिस्टेक है, ये समझना है तो उसमें सीधे आ जाइए आप डी में, ठीक है। फुल मिस्टेक पहले समझेंगे क्या होता है। आपने एक फॉर एवरी सब्सटीट्यूशन ऑफ वर्ड फिगर बाय अ रॉन्ग वन, इसका मतलब आपने एक वर्ड के बदले अगला वर्ड लिख दिया। मान लिया लिखना था आपको वन, तो आपने क्या लिख दिया, ओनली, तो ये आपकी फुल मिस्टेक में आएगी, ठीक है। ओके, पहला पॉइंट क्लियर। आपने एक वर्ड लिखना था वन ऑफ, तो आपने लिख दिया ओनली बाई द, ओनली बाई द, ठीक है। तो ये फुल मिस्टेक में आएंगे। आपने कुछ वर्ड के बदले कई सारे वर्ड्स लिख दिए, ठीक है, तो ये भी एक वर्ड काउंट होगा, ठीक है। एक फुल मिस्टेक काउंट होगा, और एक फुल मिस्टेक काउंट तो होगा, लेकिन मान लीजिए वो आपका की स्ट्रोक ज़्यादा हो गया ना, आपने कई ग्रुप ऑफ वर्ड्स लिख दिए, तो वो की स्ट्रोक आपके टोटल जितने टाइप किए होंगे उससे से घटा दिया जाएगा। जैसे आपको 300, तो आपने टाइप किए 310 वर्ड, ठीक है, और 5 जो वर्ड्स थे वो आपने एक्स्ट्रा टाइप कर दिए, वो दिए भी नहीं थे पैसेज में, तो 5 वर्ड उसमें से घटा दिए जाएंगे, ठीक है। 310 में से 5 घटा दिए जाएंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला देखते हैं। फॉर एवरी स्पेलिंग एरर कमिटेड बाई, स्पेलिंग एरर करेंगे तो हो जाएगा वो फुल मिस्टेक। जैसे स्पेलिंग क्या होती है, SPELLING, आपने लिख दिया SEPLLING, SPELLING, और कुछ भी ये सब में कुछ भी लिख दिया, तो वो स्पेलिंग एरर काउंट होगा और ये फुल मिस्टेक काउंट होगा। यही अगला जो मैंने बताया है, इन केस ऑफ वर्ड्स ओमिटेड, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, कई सारे ग्रुप ऑफ वर्ड्स आपने एक्स्ट्रा जोड़ दिए तो वो आपके घटा दी जाएंगे टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स से, ठीक है, याद रखिएगा। ये नहीं कि आपने कह दिया भाई हमने 400 वर्ड टाइप कर दिया, आप 50 वर्ड तो आपने अपनी तरफ से टाइप कर दिए, ठीक है। जब ग्रुप ऑफ वर्ड्स लिखेंगे तो उसको एक ही मिस्टेक माना जाएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये सब क्या आपका फुल मिस्टेक में काउंट होगा, ठीक है। अब आते हैं आपके हाफ मिस्टेक क्या हैं। हाफ मिस्टेक आपके क्या हैं देख लीजिए। जैसे स्पेस आपने एक्स्ट्रा लगा दी तो उसको हाफ मिस्टेक माना जाएगा। पंचुएशन एरर, पंचुएशन मार्क आपने एक्स्ट्रा लगा दिया जो नहीं था, या था तो नहीं लगाया। पैराग्राफ एरर आप देख लीजिए, उसको हाफ मिस्टेक माना जाएगा, ठीक है। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, मतलब लिखना था आपको APPLE, तो आपने लिख दिया APPLE, तो क्या है, कैपिटल वर्ड था, आपने कैपिटल वर्ड नहीं लिखा, इसको भी हाफ मिस्टेक माना जाएगा, ठीक है। ट्रांसपोजिशन एरर देख लीजिए, ट्रांसपोजिशन एरर क्या है, लिखना था क्या आपको आई होप, तो आपने होप आई लिख दिया, इसको कहते हैं ट्रांसपोजिशन एरर, इसको भी हाफ मिस्टेक माना जाएगा। सिलेबिफिकेशन एरर, इसको क्या कहते हैं, इट इज़ नेसेसरी टू टेक प्रीकॉशन, देख लीजिए है, ये गड़बड़ हो गया आपका, ठीक है। और देख लीजिए, ये देखिए, इसको कहते हैं फॉल्टी ऑपरेशन, आपने यहाँ लग रहा है स्पेस दबा के या कुछ और कर दिया, टैब दबा के यहाँ पहुँच गए, तो यहाँ लग दिया, वो फॉल्टी ऑपरेशन हो गया, ठीक है। ओमिशन ऑफ लेटर इन अ वर्ड कॉजिंग ब्लैंक स्पेस, यहाँ देखिए ब्लैंक स्पेस आ गया, कुछ आपने लिखा नहीं, तो ये आपका भी एक हाफ मिस्टेक माना जाएगा, ठीक है। हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक आपका अब क्लियर हो गया होगा, जो पहले इससे पहले क्लियर नहीं हुआ था। अब यहाँ ये वाला तो हमने पहले ही बताया था, ये चीज़ तो बता ही चुके हैं क्या होता है। तो आप अगर इस अच्छा करना चाहते हैं तो आप एक पैराग्राफ को कम से कम 1.5 बार 2 बार टाइप करने की कोशिश करिएगा कि वहाँ तक पहुँच पाएँ। ज़्यादा टाइप करेंगे और आपको एक्यूरेसी का ध्यान रखना है, ठीक है। अब देख लीजिए कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक पॉइंट ही 7वां है। इफ द कैंडिडेट हु आर नॉट exempted फ्रॉम टाइपिंग टेस्ट रिमेन absent on the date of typing test, he or she shall be disqualified for the post of having typing test। इसका मतलब अगर टाइपिंग टेस्ट में आप एबसेंट होते हैं तो आप 2 और 5 में जो टाइपिंग टेस्ट वाली पोस्ट है उसके लिए डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। ऐसा नहीं पूरे 2 और 5 लेवल के सारे पोस्ट के लिए हो जाएंगे, जिसमें जिसने सिर्फ टाइपिंग मांगा है। मैंने इससे पहले वीडियो बनाया जिसमें मैंने बताया कि 2 और 5 में कौन कौन सी पोस्ट के लिए टाइपिंग कंपलसरी है, ठीक है। तो यही वो चीज़ें थी जो इस इंस्ट्रक्शन में ध्यान देने वाली थी। ऐसा पूरे मैंने इंस्ट्रक्शन पढ़ दिया, ऐसा कहीं इन्होंने बैक स्पेस के बारे में कोई जानकारी दी नहीं है, तो इसके बारे में अभी कुछ कहना बहुत मुश्किल है कि बैक स्पेस अलाउड है कि नहीं अलाउड है, ठीक है। वैसे तो मुझे जहाँ तक लग रहा है कि बैक स्पेस अलाउड है, जहाँ तक मैंने और भी एग्ज़ाम्स दिए हैं उसमें बैक स्पेस अलाउड होता है, ठीक है। तो इसमें भी ऐसा कोई दिया नहीं है, इसका मतलब बैक स्पेस ही अलाउड है,
ठीक है। बाकी तो एग्ज़ाम में ही पता चलेगा क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो जो जो इंस्ट्रक्शंस थे मैंने पढ़े हैं उसको ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। और प्रैक्टिस तो करते रहिए जितना कर सकते हैं, ठीक है। ओके।